आपको पता है कि छींकना एक आम प्रक्रिया है, पर आप ये फैक्ट जानने के बाद अगली बार सावधानी से छींकेंगे। आपको यह पता होना चाहिए कि आप जब अपने पूरे बल के साथ छींकते हैं तो आपकी पसलियाँ टूटने का डर रहता है। उसी के साथ अगर आप अपने छींक को दबाना चाहते हैं तो आपके गर्दन की ब्लड वेसल्स टूटने का डर रहता है। अगली बार इस फैक्ट को जानने के बाद आप अगली बार अच्छे से और सावधानी से छींकेंगे। ऐसे ही शानदार फैक्ट देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।